खजूर गर्म स्वभाव के रहते हैं या फिर ठंडे स्वभाव के। बहुत सारे लोग इसे गर्म स्वभाव के समझते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। खजूर जो है ठंडी तासीर के होते हैं, ठंडे स्वभाव के होते हैं। इनमें स्निग्धता ज़्यादा होती है, ये पचने के लिए भारी होते हैं। और ये जो खजूर जो है ना, वात और पित्त दोष को कम करते हैं। और शरीर में वात के कारण जो दर्द है, थकान महसूस होती है, कमजोरी रहती है, या फिर पित्त के कारण बहुत गर्मी फील होती है, जलन होता है, या फिर बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, इन सभी लक्षणों पे खजूर अच्छे से काम करती है। आप ये खजूर रोजाना 2 से 4 खा सकते हो। इसे रात में पानी में भिगोकर सुबह में इसका सेवन कर सकते हो, अथवा इसे दूध में पका के खा सकते हो, अथवा घी के साथ भी खजूर का सेवन कर सकते हो। इसमें सावधानी क्या लेनी चाहिए, तो खजूर जो है पचने में हेवी होते हैं, भारी होते हैं। इसलिए जिन व्यक्तियों में कॉन्स्टिपेशन अथवा कब्ज की समस्या है, उन लोगों को खजूर की मात्रा कम लेनी चाहिए।